अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन ला इलाहा أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح لا إله إلا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا مقلب القلوب اهدنا الى صراطك الهدى وثبت قلوبنا على صراطك الهدى اللهم اجعلنا من الصالحين واجعلنا من القانتين وَجَعَلْنَا مِنَ الرَّاكِعِينَ وَجَعَلْنَا مِنَ السَّاجِدِينَ وَجَعَلْنَا مِنَ الَّذِينَ يُنْفِقُونَ فِي سَبِيلِكَ سِرًّا وَعَلَانِيَةً وَجَعَلْنَا مِنَ الَّذِينَ يَبِيتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا وَطَهِّرْ قُلُوبَنَا مِنَ النِّفَاقِ يَا رَحْمَنُ يَا مُقَلِّبَ الْقُلُوبِ وَطَهِّرْ أَعْمَالِنَا مِنَ الرِّيَاءِ يَا مُقَلِّبَ الْقُلُوبِ يَا ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ يَا مَنْ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ وَطَهِّرْ لِسَانَنَا مِنَ الْكَذِبِ وَطَهِّرْ أَعْيُنَنَا مِنَ الْخِيَانَةِ فَإِنَّكَ تَعْلَمُ خَائِنَةَ أَعْيُنٍ وَمَا تُخْفِي الصُّدُورُ وَأَلِّفْ بَيْنَ قُلُوبِنَا يَا أَرْحَمَ الرَّاحِمِينَ وَتَجَاوَزْ عَنَّا رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا وَاجْعَلْنَا إِلَى صِرَاطِكَ الْهُدَى وَاهْدِنَا إِلَى صِرَاطِكَ الْهُدَى وَاهْدِنَا إِلَى صِرَاطِكَ الْهُدَى فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار
وقال الله تعالى في كلامه المجيد وآتِ ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا وقال الله تعالى في كلامه المجيد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيتهم أجمعين आपको मैं कुरान पाक की वो आयतें सुनाता हूँ जो आपने सुनी हुई हैं, लेकिन उनको एक दफ़ा फिर सुनते हैं। अल्लाह ताला फरमाता है सूरतुल आराफ में कि या बनी आदमा खुदू ज़ीनतकुम عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا انه لا يحب المسرفين اے بنی آدم خذوا زینتکم عند كل مسجد اے آدم کی اولاد ہر مسجد کے وقت ہر مسجد میں جاتے وقت خضو زینتکم عند کل مسجد ہر مسجد کے اوقات میں ہر مسجد کے وقت میں اپنی زینت حاصل کر لو زینت حاصل کر لو وکلو واشربوا ولا تسرفوا انہ لا یحب المسرفین اور کھاؤ اور پیو ولا تسرفوا اور اسراف نہ کرو فضول خرچی نہ کرو اِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِفِينَ بے شک اللہ فضول خرچی کرنے والوں کو ناپسند کرتا ہے۔ دوسری جگہ اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے وَهُوَ الَّذِي أَنشَأَ جَنَّاتٍ مَعْرُوشَاتٍ وَغَيْرَ مَعْرُوشَاتٍ وَالنَّخْلَ وَالزَّرْعَ مُخْتَلِفًا أُكُلُهُ والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين وہ اللہ ہی ہے جس نے ہر طرح کے ہوا الذی انشا جنات معروشات جس نے ہر طرح کے باغ اور مختلف قسم کے کھیت غیر معروشات و غیر معروشات مختلف قسم کی کھیتیاں اونچی جگہ پہ اگنے والی نیچی جگہوں پہ اگنے والی بیلوں کی صورت میں اگنے والی زمین پر اگنے والی زمین کے اوپر اگنے والی زمین کے نیچے اگنے والی ون نخلا اور کھجور و زرع اور کھیت مختلفاً مختلف قسم کے اکلو و زیتون و رومان اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے وہ پھل اور وہ سبزیاں اور وہ کھیت اور باغات جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کیے ہیں اس زمین پہ، جنت کی بات نہیں ہو رہی، دنیا کی بات ہو رہی ہے۔ اور پھر اللہ کچھ کے نام بھی لے رہا ہے، والزیتون اور زیتون، والرمان اور انار، متشابہ وغیر متشابہ، جو آپس میں کچھ ملتے جلتے بھی ہوتے ہیں، کچھ مختلف بھی ہوتے ہیں۔ کلو من ثمری، یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے، پیدا کیا ہے، تمہارے لیے کیا ہے، جس کی تمہیں ایکسیس ہو، جو چیز تمہاری پہنچ میں ہو، تمہیں اللہ نے
तुम्हारे लिए जायज़ करार दी हो, हलाल हो तुम्हारे लिए, क्या करो, कुलू मिन समरी, इन फलों में से बेशक खाओ जिसका लजिबल तरीके से, जायज़ तरीके से इनको ज़रूर खाओ। इज़ा असमर, जब भी इनमें फल लगें, जब भी फलों की एक्सेस तुम्हारे पास हो। व आतु हक्कहु यौमा हसादी, लेकिन जब ये कटाई हो, जिस किसी के खेत हों, तो वो अल्लाह का हक ज़रूर रखे, यानी उसके अंदर से जो ज़कात उशर वग़ैरह जो भी उसके ऊपर ज़िम्मेदारियाँ हों, मसाकीन का हक हो, इसी तरह जो हिस्सेदार हों, अल्लाह ने रिश्तेदारी में जो हिस्सेदारी बनाई है, विरासत वाले हों या यतीमों का जो हक हो, वो सब कुछ अदा किया जाए। और क्या करो, वला तुसरिफू, लेकिन फजूल खर्ची बिल्कुल मत करना। इन्नहु ला युहिब्बुल मुसरिफीन, के बेशक अल्लाह ताला फजूल खर्ची करने वालों को बिल्कुल पसंद नहीं करता। दो आयात मैंने आपको सुनाई हैं। एक जगह अल्लाह ने कहा कि खुजू ज़ीनतकुम इंदा कुल्ली मस्जिदिन, जब भी मस्जिदों में जाओ, जब भी नमाज इख्तियार करने लगो, तो क्या करो, खुजू ज़ीनतकुम। अल्लाह ताला ने यह नहीं कहा, नींद आ रही है, अल्लाह ताला ने ये आपके लिए ख़ास, अल्लाह ताला ने ये नहीं कहा कि अपना लिबास ले लिया करो। हालांकि अल्लाह ताला ने दूसरी जगह पे कुरान में ही लिबास का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है कि जो अजवाज हैं वो एक दूसरे का लिबास होते हैं। हम लिबासुल्लकुम व अंतुम लिबासुल्लहुन, हुन्ना लिबासुल्लकुम व अंतुम लिबासुल्लहुन, के तुम अपनी बीवियों का लिबास हो और तुम्हारी बीवियां तुम्हारा लिबास है। लेकिन यहाँ पे अल्लाह ताला ने क्या कहा है, खुजू ज़ीनतकुम, ज़ीनत कहते हैं खूबसूरती को, आराइश को। खुजू ज़ीनतकुम अल्लाह ने कहा कि जब तुम मस्जिदों में नमाज पढ़ने के लिए आओ, जब नमाज का कसद करो, तो क्या करो, खुजू ज़ीनतकुम, अपनी ज़ीनत इख्तियार करो। ज़ीनत से मुराद लिबास भी है और ज़ीनत से मुराद मुनासिब लिबास है, मुनासिब वज़ाकता है। खुजू ज़ीनतकुम, मुनासिब वज़ाकता इख्तियार करो। जिसके पास कुछ भी नहीं है, एक जोड़ा अगर उसके पास कपड़ों का है, या सिर्फ एक चादर या एक तहबंद है, तो वो उसी को धोकर पाक करके, अगर कहीं से फटा हुआ है तो पैमंद लगाकर पहने और मस्जिद में आए, उसी के अंदर ज़ीनत इख्तियार करे। ये ना कहे कि मेरे पास एक ही है तो अब मैं इसको कीचड़ वाला पहनूंगा या बदबू वाला पहनूंगा, या अगर कहीं से फट गया है तो पेमेंट नहीं लगाऊंगा, कि मैं तो हूँ ही बहुत ज़्यादा गरीब और मिस्कीन। नहीं, जो अल्लाह ताला ने दिया है उसके अंदर रहते हुए ज़ीनत इख्तियार करो। ज़ीनत से मुराद अभी अगली इस आयत के अगले पार्ट से आपको और वाज़े हो जाएगा कि ज़ीनत से क्या मुराद है। ज़ीनत से मुराद वो मुनासिब लिबास और मुनासिब वज़ाकता है जो अल्लाह ताला ने आपको अता किए। अगर किसी के पास उससे ज़्यादा है, तीन चार जोड़े हैं, तो उसको पता होना चाहिए कि रात को मैं जिन कपड़ों में सोता हूँ, वही उठ के फजर की नमाज में ना चला जाऊँ कि मेरे कपड़ों से मुश्क आ रही हो, बदबू आ रही हो, या मेरे कपड़े बोसीदा लग रहे हों, जिससे जिनके पास मैं खड़ा हूँ उनको भी तकलीफ़ हो। और अगर किसी को तकलीफ़ नहीं भी होती और उसके पास दो तीन लिबास के जोड़े मौजूद हैं, तो उसके पास एक या दो जोड़े ऐसे होने चाहिए कि वो इस्त्री शुदा, आजकल के दौर में अगर इस्त्री की एक्सेस, बिजली की एक्सेस उसके पास मौजूद है, तो वो इस्त्री करके रख दे, जब वो नमाज़ पढ़े तो अपने बेहतर कपड़ों में पढ़े। अगर उससे ज़्यादा अल्लाह ताला ने किसी को दिया है कि वो अफोर्ड कर सकता है, चाहे दो ले या पचास ले या सौ ले, 2000 का जोड़ा ले या 2 लाख का जोड़ा ले, तो उसको क्या करना है, उसने भी मुनासिब वज़ाकता इख्तियार करनी है। क्यों, ज़ीनतकुम को फिर अल्लाह ताला ने एक्सप्लेन भी किया है, वकुलू वशरबू, जो ज़ीनत के साथ इसी को भी ऐड कर लें कि जैसे मुनासिब वज़ाकता इख्तियार करनी है, इसी तरह अल्लाह की ज़मीन पर खाना पीना भी मुनासिब है। कुलू वशरबू, खाओ पियो मुनासिब तरीके से। वला तुसरिफू, लेकिन ये जितने काम हैं इनमें इसराफ़ मत करो। अब इसराफ़ क्या होता है, फजूल ख़र्ची क्या होती है? फजूल ख़र्ची यह है कि एक बंदा है, उसके पास इस्तेतात है, तो वो जाता है जहाँ पे उसे कोई चीज़ अच्छी लगती है, मुनासिब लगती है, या सस्ती मिलती है या महंगी मिलती है,
अगर वो अफोर्ड कर सकता है या नहीं कर सकता, बस वो जल्दी से ले लेता है, जिनको हम अंग्रेज़ी में होल्डर्स कहते हैं, कि लोगों की आदत होती है बस चीज़ें जमा कर लेना, ख़रीद लेना, बस ले लेना, ज़ाया कर देना पैसे। अगर एक शख्स 5 लिबास पहन सकता है, रोज़ाना एक लिबास पहने, अगर वो अफोर्ड कर सकता है बीसियों हज़ारों भी 5 लिबास पहन सकता है वो हफ्ते में, तो वो 10 ले लेता है, उसके अलावा भी ऐसे ले लेता है कि जो उसने शायद महीनों सालों नहीं पहने, तो अब ये फजूल ख़र्ची में आ जाएगा। वला तुसरिफु, फजूल ख़र्ची मत करो। फजूल ख़र्ची है लापरवाही से खर्च करना, बेवकूफ़ी से, नादानी से खर्च करना, कोई भी चीज़ ले लेना सोचे समझे बग़ैर, माल ज़ाया कर देना, ये क्या है? इसराफ़ है, फजूल ख़र्ची है। मैं आपको अभी दूसरा वर्ड भी बताऊँगा, इन्नहु ला युहिब्बुल मुसरिफीन, बे एहतियाती से ख़र्च करने वालों को अल्लाह बिल्कुल पसंद नहीं करता। मुसरिफीन को, फजूल ख़र्ची करने वालों को अल्लाह ताला कह रहा है इन्नहु ला युहिब्बुल मुसरिफीन, उनसे मैं मोहब्बत नहीं करता। अल्लाह कह रहा है मैं इसराफ़ करने वालों से, फजूल ख़र्ची करने वालों से मोहब्बत नहीं करता। और फजूल ख़र्ची की आप कॉन्टेक्स्ट समझ गए कि नादानी से, नासमझी से, और अगर कोई अपने आप को समझदार समझ के भी खर्च कर रहा है कि वो समझता है कि मेरे पास हैं इसलिए मैं खर्च कर रहा हूँ, तो भी गैर ज़िम्मेदारी से खर्च करना क्या होता है? इसराफ़ होता है। गैर ज़िम्मेदारी से खर्च करना क्या होता है? इसराफ़ होता है। लेकिन गैर ज़िम्मेदारी से खर्च ज़्यादा करना, इंतहाई कम खर्च करना भी गैर ज़िम्मेदारी में आ जाएगा। लेकिन यहाँ पे जो अल्लाह ताला बात कर रहा है वो इसराफ़ की बात कर रहा है, गैर ज़िम्मेदारी से ज़्यादा खर्च कर देना, जहाँ पे खर्च करना नहीं बनता वहाँ पे भी खर्च कर देना इसराफ़ है। क्यों क्यों नहीं करना ऐसा? क्योंकि इन्नहु ला युहिब्बुल मुसरिफीन, क्यों? अल्लाह ताला इसराफ़ करने वालों से मोहब्बत नहीं करता। और ये जो दूसरी आयत मैंने आपको सुनाई है, उसमें अल्लाह ताला क्या फरमा रहा है कि उसने जन्नात, मुख्तलिफ़ किस्म के बाग बनाए हैं, ऊंचे नीचे, बेलों वाले, ज़मीन के अंदर वाले, और क्या बनाए हैं, खजूर के दरख्त बनाए हैं, फसलें, ऐसी ऐसी चीज़ें बनाई हैं जो फसलों की सूरत में होती हैं, जैसे गंदम, मकई वगैरह, बेलों की सूरत में बनाई हैं, ऊंचे ऊंचे दरख्तों की सूरत में बनाई हैं, कि जैसे खजूर के दरख्त होते हैं, नारियल के होते हैं, इसी तरह जैतून और रुमान का भी अल्लाह ताला ने जिक्र कर दिया। जैतून ये ना फसल में आता है ना ऊंची दरख्त में आता है, इसका एक पौधा सा होता है, हर तरह के अल्लाह ताला ने बनाए हैं। तो अल्लाह ताला फरमा रहा है कि कुछ एक जैसे होते हैं, कुछ मुख्तलिफ होते हैं। कुलू मिन समरिही, अब जिस जिस के पास इसकी एक्सेस हो, जिस जिस को अल्लाह ताला ने ये फल दिए हों, जो वो अफोर्ड कर सकता हो या उसके अपने बागात हों, तो क्या करो, जायज़ तरीके से उनको खाओ, उन फलों को। इज़ा असमरा, जब वो फल देने लगे, व आतु हक्कहु यौम हसादी, तो जब उसकी कटाई हो, फसल कटे, तो उसमें से जो अल्लाह ने हक ज़िम्मेदारियां मुकरर की हैं वो ज़रूर अदा कर दो। ठीक हो गया। अब अगली बात सुने, वला तुसरिफु, यहाँ पे भी फजूल ख़र्ची नहीं करनी। इन्नहु ला युहिब्बुल मुसरिफीन, अल्लाह ताला फजूल ख़र्ची करने वालों को पसंद नहीं करता। इस तरीके से माल खर्च नहीं करना कि ज़ाया हो। खाने पीने में और फलों में ज़ाया कैसे होता है, आपको मालूम है कि जो लोग इंतहाई शिकवा भी कर रहे होते हैं कि हमारे पास खाने को नहीं है, हमारे हालात ख़राब हैं, बिजली का बिल देने, उनके घर में भी शाम को आप देखें तो क्या होगा कि जहाँ पे 4 रोटियाँ पकनी चाहिए वहाँ पे 6 या 8 पकेंगी, बाकी 2 कूड़े में जाएंगी। सालन जहाँ पे 3 बंदों का बनना चाहिए वहाँ 5 बंदों का बनेगा, बाकी शाम को ज़ाया हो रहा होगा। ऐसे लोग मौजूद हैं कि जो अफोर्ड भी नहीं कर पा रहे 2 वक्त का खाना, वो भी कम करके उन्हें खाना पड़ता है आजकल के जुल्म, जालमाना और सूदी निज़ाम की वजह से। लेकिन अक्सर लोग मिडिल क्लास और अपर मिडिल क्लास यही कर रहे होते हैं कि खाने पीने में भी इसराफ़ कर रहे होते हैं। इसराफ़ क्या है? उतनी चीज़ खर्च कर देना जितना खर्च करना नहीं बनता था। एक अनार एक शख्स ने खाना था तो वो 4 ले आया, बाकी गलते सड़ते रहे, या आधा खा लिया बाकी ऐसे फेंक दिया, या सालन इतना बना लिया और या अपने बर्तन में इतना डाल लिया कि जितना वो खा नहीं सकता था बाकी ज़ाया कर दिया। ये क्या है? इसराफ है। या इतना ज़्यादा खाना जितना खाने का हक नहीं है, कि जिसकी वजह से
बदहजमी होने लगे, पेट भरने के बाद भी ज़्यादा खाना खाते रहना, ये सब कुछ किस में आ जाएगा? गैर ज़िम्मेदारी से ज़्यादा खर्च करने में आ जाएगा। और ये नहीं करना, क्यों नहीं करना? इन्नहु ला युहिब्बुल मुसरिफीन, क्योंकि अल्लाह ताला इसराफ़ करने वालों से मोहब्बत नहीं करता। अब ये ज़्यादा खर्च करने से भी अल्लाह ताला ने मना किया है, लेकिन अल्लाह ताला ने इससे भी मना किया है, वैलुल्लिकुल्लिहुमाज़ातिल्लुमाज़ातिनिल्लदी जमा मालं वअद्दा यहसबु अन्न मालहु अखलता कल्ला लयुंबदन्न फिल हुतमा वमा अदराक मल हुतमा नारुल्लाहिल मूक़दतुल लती तत्तलियु अलल अफ़इदा इन्नहा अलैहिम मुसदतुन फी अमदिम मुमद्ददा। इस चीज़ को भी अल्लाह ताला सख्त नापसंद करता है, हर उस शख्स के लिए तबाही है कि जिसने माल जमा कर करके रखा और जमा कर करके गिनता रहा। वैलुल्लि कुल्लि हुमज़ातिल्लु मज़ातिनिल्लदी जमा मालं वअद्ददा यहसबु अन्न मालहु अखलदा, इसने क्या समझ रखा है कि इसका माल हमेशा के लिए रहेगा? नहीं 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 नहीं, वो हुतमा के अंदर डाल दिया जाएगा। वमा अदराका मल हुतमा नारुल्लाहिल मूक़दा, और वह हुतमा क्या है? ऐसी आग है जो भड़काई जाएगी। और दूसरी जगह अल्लाह ताला फरमाता है कि जो ये सोना चांदी जमा करने वाले हैं, ये पिघला कर इनकी पीठों के ऊपर, इनकी कमरों के ऊपर, इनके जिस्मों के ऊपर दागा जाएगा, इनके ऊपर पिघला कर लगाया जाएगा, लेप की जाएगी ऐसे उबलता हुआ। ये इस कदर अल्लाह ताला को जमा करना भी नापसंद है, इसराफ करना भी नापसंद है, जमा करना भी नापसंद है। लेकिन अब इसमें बैलेंस क्या होगा वो भी अल्लाह ताला ने बताया है। लेकिन एक और चीज़ है जो अल्लाह ताला को इसराफ़ से भी ज़्यादा पसंद है, नापसंद है, नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक, इसराफ़ से भी ज़्यादा अल्लाह ताला को नापसंद है। अल्लाह ताला को जमा करना माल यानी कंजूसी करना, जहाँ पर खर्च करने की ज़रूरत है वो भी ना करना, ज़कात उशर ना देना, मसाकीन हमसायों रिश्तेदारों का हक ना देना और जमा करके रखना, अल्लाह ताला उनके बारे में फरमाता है कि हुतमा के अंदर उनको डाला जाएगा। या दूसरी जगह फरमाता है कि सोना चांदी जो ये जमा करते हैं, इसको पिघला कर इनके जिस्मों के ऊपर क़यामत के दिन लगाया जाएगा। इस कदर अल्लाह को कंजूसी नापसंद है, इसराफ़ के लिए अल्लाह ताला ने इतने सख्त अल्फाज नहीं बताए। अल्लाह ने कहा इन्नहु ला युहिब्बुल मुसरिफीन, अल्लाह मोहब्बत नहीं करता फजूल खर्ची करने वालों से। हो सकता है अल्लाह ताला बर्दाश्त कर ले, हो सकता है अल्लाह ताला माफ़ फरमा दे, वो रहमान ज़ात है जो इस तरह से फजूल खर्ची करते हैं, माल ज़ाया कर देते हैं, अल्लाह चाहे तो उनको माफ़ फरमा दे। लेकिन यहाँ पे अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं कंजूसी करने वालों के बारे में, कि उनको हुतमा के अंदर डाला जाएगा, भड़कती हुई आग के अंदर डाला जाएगा, या फिर उनका सोना चांदी पिघला कर उनके जिस्मों के ऊपर दागा जाएगा। यानी कंजूसी अल्लाह ताला को इंतहाई नापसंद है, फजूल खर्ची अल्लाह ताला को नापसंद है, लेकिन जो कंजूसी है वो इंतहाई नापसंद है। इस कदर कि अल्लाह ताला ने जहन्नुम की वहीद सुनाई है कि जो लोग इस कदर कंजूसी करते हैं कि ज़कात और मसाकीन का हक ज़कात नहीं देते, मसाकीन का हक अदा नहीं करते, ऐसे लोगों के बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया कि उनको आग में डाल दिया जाएगा। लेकिन एक ऐसी चीज़ है कि जो अल्लाह ताला को इस कदर नापसंद है कि अल्लाह ताला ने बहुत कम जगह पर इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए हैं कि इंसानों को झंझोड़ के रख दिया है अल्लाह ताला ने, वो क्या है? अभी उसके दूसरे खुतबे के दूसरे हिस्से में उसके बारे में बात करते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله وسلام على عبده الذي اصطفى الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير قال الله تعالى في كلامه المجيد ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا। سورة الإسراء میں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے, سورة الإسراء جس کے اندر اللہ تعالیٰ نے معراج کے واقعے کا ذکر کیا ہے, اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے کہ وآتِ ذِلْ قُرْبَى حَقَّهُ
अब खर्च करने का तरीका भी अल्लाह ताला बता रहा है, वह आती ज़ल क़ुरबा हक़्क़हू, के जो करीबी रिश्तेदार हैं उनको उनका हक ज़रूर अदा करना है, वरासत का हिस्सा भी देना है, और वैसे भी अगर कोई ज़रूरतमंद है तो उसका ख़ुद ख्याल रखना है, और ज़रूरतमंदों में भी सबसे पहले करीबी रिश्तेदार, उसके बाद मुसलमान हमसाए, और उसके बाद फिर बाकी लोग आते हैं। वल मिस्कीन, और मिस्कीन का भी हक अदा करना है। मिस्कीन वो है कि जो हाथ नहीं फैलाता दूसरों के अंदर लेकिन उसका हाथ तंग है। वबनी सबील, और जो शख्स चाहे मालदार हो लेकिन सफ़र में हो तो वो भी मिस्कीन में आ जाता है, क्योंकि सफ़र इंसान को मोहताज बना देता है। वल, और एक हदीस में आता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सफ़र अजाब का एक टुकड़ा है, तो जब कोई शख्स सफ़र से अपना मकसद हासिल कर ले तो उसको चाहिए कि जल्दी अपने घर को लौट जाए। तो ये जो सफ़र होता है ये मुश्किल में मालदार को भी ज़रूरतमंद बना सकता है, तो इसलिए अगर कोई ऐसा मुसाफिर हो, चाहे वो अपनी ज़िंदगी में, अपनी जगह में, अपने घर में, आलयाल में, अपने शहर में मालदार भी हो और साहिब हैसियत भी हो, लेकिन सफ़र में उसके ऊपर भी खर्च करना बनता है, सदका उसको भी दिया जा सकता है। अगली बात, वला तुबज़िर तबज़ीरा, अब अल्लाह ताला फरमा रहा है कि लेकिन ऐसे ना करना तो बज़िर तबज़ीरा के बेजा खर्च ही किए जाओ। ये ट्रांसलेशन अभी सही नहीं हुई, मैं आपको सही ट्रांसलेशन की तरफ लेके आता हूँ। पहले अल्लाह ताला ने क्या फरमाया था, वला तुसरिफ़ू, फजूल खर्ची नहीं करना। अब अल्लाह ताला क्या फरमा रहा है, वला तुबज़िर तबज़ीर नहीं करना। फजूल खर्ची क्या है, वेस्टिंग, मनी को, पैसे को, रिसोर्सेज को वेस्ट करना। तो बज़िर क्या है, इसका तर्जमा अगर आप पुरानी अरबी की डिक्शनरी में देखें या बाज़ नई डिक्शनरीज में भी देखें तो आपको तबज़िर का मतलब मिलेगा एक्स्ट्रावेगेंस। एक्स्ट्रावेगेंस ये होता है कि जैसे आजकल के दौर में मालदार लोग एक्स्ट्रावेगेंस करते हैं, ऐसे माल खर्च करते हैं कि जिससे दूसरों को नीचा दिखाया जा सके, ये होता है तुबज़िर। वला तुबज़िर तबज़ीरा, के माल को ऐसे ना उड़ाए जाओ कि दूसरों को नीचा दिखाओ। ये ऐसा माल खर्च करना होता है जो फजूल खर्ची नहीं होता। फजूल खर्ची कैसे होती है, लापरवाही से, गैर जिम्मेदारी से ज़्यादा माल खर्च कर देना। तबज़ीर ये नहीं होती, तबज़ीर ये होती है कि जैसे आपको मालूम है कि हिंदुओं का ये तरीका है और हमारे अंदर भी बहुत हद तक आ चुका है। अभी वो किसकी शादी थी, अंबानी के बेटे की शादी थी, उसने करोड़ों रुपये या अरबों रुपये, मुझे नहीं मालूम क्या अमाउंट थी, सिर्फ एक शादी में लगा दिया कि ये डांसर्स आ रहे हैं, ये टॉप के पूरी दुनिया के सिंगर्स आ रहे हैं, पूरी दुनिया के बड़े बड़े मशहूर लोग आ रहे हैं, खाने खाए जा रहे हैं, और ऐसे खाने खाए जा रहे हैं, खिलाए जा रहे हैं कि जो ज़्यादातर ज़ाया होना है, और दिखावे के लिए इतना माल खर्च किया, इतना माल खर्च किया, इतना माल खर्च किया कि पूरी दुनिया को अपनी तरफ अपने ध्यान में लगा दिया। ये क्या है, ये क्या चीज़ है, इसराफ नहीं है, ये तबज़ीर है। क्या है, ये तबज़ीर है, और ये हिंदुओं का तरीका हमारे अंदर भी आ चुका है, और सबसे ज़्यादा ये तबज़ीर शादी ब्याह के मौके पर देखने में आती है। इसीलिए आपको याद होगा कि जब हम यंग एंड मैरिड के सेशंस करते थे तो सबसे पहले यही बात बताई जाती थी कि इस्लाम में शादी नहीं है, शादी नाम की कोई चीज़ नहीं है इस्लाम में। इस्लाम में है तो सिर्फ निकाह है और रुख्सती है। इस्लाम में क्या है, सिर्फ निकाह है, शादी नाम की कोई चीज़ इस्लाम में नहीं है। जो शादी की तरह की रसूमात करे, जो शादी करे, जिसको हम आज के इसमें सिस्टम में शादी समझते हैं, वो हिंदुओं का तरीका है, मुसलमानों का तरीका नहीं है। मुसलमानों का तरीका निकाह और रुख्सती है, और निकाह मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे करते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकाह इस तरीके से करते हैं कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह करना होता है किसी भी खातून के साथ तो वो दो चार अहबाब की मौजूदगी में निकाह हो जाता है,
उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह फरमाया तो कोई बहुत बड़ी फ़ौज नहीं आ गई, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के दरमियान ये मामला तय हो गया, गवाहान मौजूद थे। और जब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीका अपनी बलूगत को पहुँची तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास उनको रहने के लिए भेज दिया गया। कोई बारात नहीं आई, कोई बैंड बाजे नहीं बजे और कोई ऊँटों की फ़ौज नहीं आई। ये मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका है। और क्या तरीका है मोहम्मद रसूलुल्लाह का? जैसे खुजू जीना तक को मैं आपने देख लिया कि खूबसूरती हासिल करनी है, मुनासिब खर्च करना है, लेकिन इसराफ नहीं करना। निकाह में भी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यही तरीका था कि जैसे आपके हालात होते थे वैसे ही निकाह फरमाते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे निकाह फरमाया कि निकाह फरमा लिया, वलीमे के लिए कुछ नहीं था, कहीं से कुछ खाना आ गया, गालबन सरीद आ गया, जैसे एक बर्तन में खाना हम हमसायों के घर भेज देते हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि आओ सब लोग शामिल हो जाओ, खाओ, ये तुम्हारे भाई का वलीमा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस खाने से अपने भाई का वलीमा कर लिया, अपना वलीमा कर लिया। लेकिन दूसरे मौके पर फ़तह खैबर के मौके पर जब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकाह फरमाते हैं तो उस वक्त माल गनीमत बहुत होता है वही खैबर से, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम सहाबा के लिए छोटे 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 पूरी फ़ौज के लिए छोटे छोटे गड़े प्यालों की सूरत में खुदवाते हैं और उनको जितना माल गनीमत होता है सब ज़ाया नहीं करते, बल्कि ऐसन तरीके से मुनासिब सब लोगों के लिए खाने का बंदोबस्त कर देते हैं जिसके अंदर पनीर और उस तरह के अच्छे खाने जो उस दौर में भी महंगे और अच्छे समझे जाते थे वो खाने सहाबा को खिलाते हैं। वो वलीमा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे भी किया, यानी जिसकी जितनी हैसियत हो वो अपनी हैसियत के मुताबिक वलीमा कर ले और अच्छे और एहसन तरीके से मामला कर ले, लेकिन तबज़ीर मत करें। अगर किसी ने अपनी शादी पर घोड़ी को नचवा लिया, अपनी शादी पे उसने बैंड बाजे वाले महंगे बुलाकर ढोल धमक्के करवा लिए, अगर उसने अपनी शादी के ऊपर आतिशबाजी के ऊपर फजूल खर्ची कर दी, अगर उसने अपनी शादी के ऊपर जहाँ पे दुल्हन को लेने के लिए सिर्फ दुल्हा को और साथ एक दो बंदों को जाना चाहिए था, चलो 5-10 चले गए, उससे ज़्यादा अगर कोई फ़ौज लेकर गया और दिखावा करते हुए गया, बड़ी बड़ी गाड़ियों में गया और दुल्हन को लेकर उस तरीके से आया कि जिससे तबज़ीर हुई, दिखावा हुआ, और उसने वलीमा ऐसे तरीके से किया जब मुनासिब खाना खिलाया जा सकता था, चाहे वो अफोर्ड कर सकता है नहीं, चाहे वो अंबानी है, फिर भी उसको इतना करना है कि जितना मुनासिब हो, तबज़ीर में ना आए, ऐसा ना हो कि जिसकी वजह से दूसरों को एक मैसेज जाए कि हम तुमसे बेहतर हैं, हमारे पास माल ज़्यादा है, हमारे पास दौलत ज़्यादा है, हम दूसरों से बेहतर हैं। अगर ऐसा करोगे, वला तुबज़िर, अगर तबज़ीर में पड़ोगे, ऐसी फजूल खर्ची करोगे, ये सिर्फ शादी ब्याह के मौके पे नहीं है, ज़िंदगी के दूसरे मामलात में भी है। अगर किसी ने आईफोन 15, 16 प्रो मैक्स सिर्फ इसलिए लिया है कि लोग कहें कि इसके पास महंगा फ़ोन है, तो इसने तबज़ीर की है। अगर किसी की ज़रूरत रेंज रोवर की है कि उसको सफ़र करना पड़ता है, ऊंचे नीचे रास्तों पे जाना पड़ता है, इंतहाई ज़रूरत है उसकी, या ज़रूरत से कुछ थोड़ा ज़्यादा भी है तो ठीक है, लेकिन अगर किसी की ज़रूरत मोटरसाइकिल की है, महरान की है, या चार बंदों की उसकी ज़रूरत है और उसने रेंज रोवर या लिमोजीन या हमर और ये चीज़ें ले ली हैं लोगों को दिखाने के लिए कि लोगों को बता सके कि मेरे पास माल बहुत ज़्यादा है, दूसरों को नीचा दिखाए या दिखावा करे, तो उसने तबज़ीर की है। किसी ने अगर कोई महंगा लिबास, बहुत अल्लाह ने उसे माल दिया है तो 7-8 हज़ार 10 हज़ार का लिबास भी वो पहन लेता है, लेकिन उससे भी ज़्यादा वो रेशम पहनना शुरू कर देता है, सोने चांदी जुड़वाना शुरू कर देता है उसके ऊपर, या इंतहाई महंगी महंगी ब्रांड्स लुई वुटॉन और पता नहीं क्या क्या, वो जैसे मरियम नवाज़ उठा के फिर रही होती है और उस तरह के लिबास पहनना शुरू कर देता है, तो उसने तबज़ीर की है। और ये मैं तबज़ीर के ऊपर ज़ोर इसलिए दे रहा हूँ कि अल्लाह ताला ने इसराफ के बारे में बता दिया कि वो अल्लाह को, वल्लाहु ला युहिब्बुल मुसरिफीन, अल्लाह ताला इसराफ करने वालों से मोहब्बत नहीं रखता, अल्लाह ताला ज़रा नाराज़गी दिखा रहा है, लेकिन तबज़ीर के बारे में अल्लाह ताला क्या फरमा रहा है, इन्नल मुबज़्ज़िरीना कानू इख्वान अश्शयातीन,
कि जो तब्जीर करेगा अल्लाह कहेगा, अल्लाह क्या फरमा रहे हैं, मुसलमान होना तो दूर की बात, इख्वान शयातीन वो तो शैतानों के भाई हैं। इन्नल मुबज़िरीन कानू इख्वान शयातीन, मुबज़िरीन करने वाले तब्जीर करने वाले शैतानों के भाई हैं। और यहीं नहीं अल्लाह ताला रुक गया, फिर फरमाता है वकान शैतानू लिरब्बिही कफूरा, और शैतान कौन था, लिरब्बिही कफूरा काफिर था। कुरान सुना रहा हूं मैं, अपनी तरफ से कुछ नहीं बना रहा, अपने आप को मुसलमान कहने वाले जरा अपने गरेबानों में झांक लें, सिर्फ नाम मुसलमान रखने से मुसलमान नहीं हो जाते, सिर्फ पांच वक्त की नमाज पढ़ने से मुसलमान नहीं हो जाते, सिर्फ अपना नाम मरियम नवाज और नवाज शरीफ, ये नाम भी खैर शिरकियां इनके, नऊज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक, अल्लाह नवाज़ होता है, मैं पहले भी बता चुका, मोहम्मद नवाज़ नहीं होता, अल्लाह देने वाला है, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मैं तो कासिम हूँ, देने वाला अल्लाह है, मैं तो अल्लाह की रहमत तकसीम करने वाला हूँ। तो नाम अपने मुसलमानों जैसे जितने मर्जी रख लें, लेकिन क्या है, इख्वान शयातीन अंबानी के भाई होंगे, मुसलमानों से उनका कोई ताल्लुक नहीं है। वकान शैतान लिरब्बिही कफूरा, और अल्लाह बता रहा है कि शैतान कौन था, कफूरा काफिर था, काफिर था और है और रहेगा। वकान शैतान लिरब्बिही कफूरा, तब्जीर करने वाले शैतानों के भाई हैं, मुसलमानों से, मुसलमानों की जमात से, इज्तमाईयत से उनका कोई ताल्लुक नहीं। जो कोई ऐसा करे, ऐसे काम में पड़े, उसने शैतान की अख़ुवत इख्तियार की, वो शैतान का भाई बना, जो इसमें शामिल हुआ, रोका ना इस काम को, वो भी वैसा ही। अल्लाह ताला हमें इसराफ से भी बचाए, लेकिन अल्लाह ताला हमें तब्जीर करने वाले लोगों से दूर रखे। हाँ, किसी ने ला इल्मी में कोई भी गुनाह है, अगर किसी ने, अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है कि इन के वल्लाहु ला यग़फिरु शिर्क, के बारे में अल्लाह ताला फरमा रहा है कि अल्लाह चाहे तो शिर्क के अलावा कुछ भी, कोई भी गुनाह माफ़ फरमा देगा, लेकिन शिर्क को कभी माफ़ नहीं करेगा। इन्नल्लाहा ला यग़फिरु अन युशरका बिही व यग़फिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा, अल्लाह ताला कभी मेशी माफ़ फरमाए, कि अल्लाह ताला खुद फरमा रहा है कि मैं शिर्क को कभी नहीं माफ़ करूँगा, उसके अलावा चाहूँ तो कुछ भी माफ़ कर दूँ, लेकिन शिर्क इतना बड़ा गुनाह है कि जिसके बारे में अल्लाह ताला ने खुद कुरान में फरमाया कि मैं शिर्क को कभी माफ़ नहीं करूँगा, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद सिखा कर गए कि दुआ करो, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिन अन उशरिका बिका शैय व अना आलम व अस्तग़फिरुका लिमा ला आलम, दुआ करो कि अल्लाह मैं तुझसे पनाह चाहता हूँ कि मैं कोई जान बूझ के शिर्क करूँ, और तौबा करता हूँ कि अगर ला इल्मी में मुझसे कोई शिर्क हो जाए। अल्लाह फरमा रहा है कि मैं शिर्क को भी कभी माफ़ नहीं करूँगा, मोहम्मद रसूलुल्लाह दुआ सिखा रहे हैं कि अल्लाह से शिर्क के ऊपर भी तौबा करो। यानी शिर्क भी ऐसा गुनाह है, चाहे वो भी किसी से हो गया हो, वो माफ़ नहीं होगा बशर्ते कि उसने तौबा नहीं की। अगर तौबा कर ली तो अल्लाह शिर्क भी माफ़ फरमा देगा, और तौबा, बाज़ तौबा ऐसी है कि अल्लाह ताला फरमाता है कि हम उनके गुनाहों को नेकियों में बदल देंगे। एक ये है, अल्लाह ताला बाज़ जगह पे फरमा रहा है कि कफ़िर अनहु सय्यातिहिम, बाज़ औक़ात अल्लाह ताला फरमा रहा है हम गुनाह को मिटा देते हैं कि जैसे इसने कभी किया ही नहीं। एक गुनाह से तौबा करने वाला ऐसा है कि अल्लाह ताला फरमाता है कि मिटा देते हैं, बिल्कुल इरेज कर देते हैं, जैसे कभी था ही नहीं, उसकी बुक में रहता ही नहीं है, नामा अमाल में रहता ही नहीं है। लेकिन बाज़ औक़ात अल्लाह ताला फरमाता है ऐसे भी हम करते हैं कि उसकी बुराई को नेकी से बदल देते हैं। यानी अगर उसने बड़ा गुनाह किया और अल्लाह से ऐसी तौबा कर ली कि अल्लाह ऐसा खुश हो गया, ऐसा राज़ी हो गया, तो उसको रिप्लेस कर देगा नेकी से। आप अंदाज़ा लगाएं अल्लाह की रहमत का, वो कैसा रहमान है। यानी अगर किसी ने इसराफ़ किया और उसने ऐसी तौबा की, तो अल्लाह ताला उसकी तौबा को उतनी नेकी में बदल देगा जितना इसराफ़ किया। लेकिन तब्जीर करने वाले या तब्जीर करने वाले का साथ देने के लिए तो उससे भी बड़ी अपॉर्चुनिटी है, उससे भी बड़ा चांस है। वो क्या, कि वो ऐसी तौबा करे कि उसकी तब्जीर को नेकी से बदल दिया जाए,
ऐसी तौबा करे, ऐसा अल्लाह के आगे गिड़गिड़ाए, ऐसा अल्लाह के आगे रोए, ऐसा रातों को जागे, ऐसा तहज्जुद में अल्लाह ताला से रुजू करे कि अल्लाह मुझसे बहुत बड़ी गलती हुई, मैं तौबा करता हूँ, मुझे माफ़ फरमा दे और मुझे बता के मैं इस गुनाह का कैसे अजाला करूं, मैं कैसे सदकात करूं, मैं कैसे तेरे राह में खर्च करूं और कैसे मैं आइंदा ऐसे गुनाह से बचूं कि अल्लाह ताला इतनी बड़े गुनाह को कि जो शैतान का भाई करार दे दिया जाए, काफिरों जैसा करार दे दिया जाए, उसको अल्लाह ताला उतनी बड़ी नेकी से बदल दे। अल्लाह ताला उमर फारूक की तरह कर दे कि जो शिर्क के दौर में भी बहुत आगे थे, जुल्म के निज़ाम में भी बहुत आगे थे, जब अल्लाह ताला दिल बदलता है तो फिर वो अल्लाह के दीन में भी सबसे आगे निकलने वाले हो जाते हैं, अल्लाह के दीन में भी आधा माल अल्लाह के रास्ते में खर्च करने वाले हो जाते हैं, अल्लाह के दीन में भी मशरिक से मगरिब तक अल्लाह के दीन को कायम करने वाले हो जाते हैं। तो जिससे जितनी बड़ी गलती हुई अल्लाह ताला जैसे शिर्क को माफ़ कर चाहे तो माफ़ फरमा दे, अल्लाह ताला चाहे तो इसराफ़ को माफ़ फरमा दे, अल्लाह ताला चाहे तो तबज़ीर को माफ़ फरमा दे, अल्लाह ताला हमें शैतानों का भाई बनने से बचाए, अल्लाह ताला हमसे दरगुजर फरमाए, अल्लाह ताला हमें आजज़ी अता फ़रमाए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलिही व असहाबिही व अहली बैतिही अजमाईन।